सांगमाने झीटी आसिक ठेलावाला पाखे पहुँचला से ठेलावाली की कहला कि भौणी मत कि साहाଯ୍य कर से कहला कि तुम असुविधा कौन से कहला कि मुझे गाँव आसी सहर को चाकरी से कहला कि रास्तार आसला बेले मोर जिनपतर सब गुड़ाक किए चोरी कर नहीं जाए मो पाखे जावाई किसी टंकाटे ना आज मोर इंटरव्यू अच्छे से कहला कि मत 500 टଙ୍କା साहाଯ୍य कर से महिलाटी कहला कि हौ ठीक अच्छे मुझे तुमको साहाଯ୍य से झीटी कहला कि भौणी मु चाकरी पाई सारा पर तुमको तुम पैसा रिटर्न करदेवी से से कहला तुम चिंता करना साइड समस्त देखुले से महिलाटी 500 टଙ୍କା बाहर कला से झीटी कहला कि भौणी तुम नंबरटा दे था जहाद्वारा मुझे कंटाक्ट करी आगो कौन कर इंडियन आर्मी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में आई लव माई इंडिया लिखिक निश्चय सेंड कर शेष से झीटी नंबरटी लिखिक देला तो से झीटी बहुत खुशी है।